सोचा नहीं था रेलवे ट्रैक की वीडियो इतनी वायरल होंगी। मैं निकल जाता हूँ रोज की तरह साइड पे आने के बाद लिफ्ट का बटन दबा के मैं चला जाता हूँ तीसरे फ्लोर पे। यहाँ आने के बाद खोल देता हूँ इधर की लाइट खोलने के बाद टाइम हो रहा था ज्यादा, मैं आ जाता हूँ झाड़ू मार के हम लोग खा लेते हैं खाना। फिर पता नहीं क्यों भाई करा देते हैं काम की छुट्टी। नीचे आके देखता हूँ मल्टी का हो रहा था प्रमोशन। रास्ते में जहांगीराबाद चौराहे पे रोक के भाई लेने लगते हैं लोबल टी शर्ट। घर आने के बाद मैं मारता हूँ अपनी गाड़ी पे कपड़ा, फिर लेकर जाता हूँ स्टेट बैंक पेट्रोल डलवाने। गाड़ी पे पेट्रोल डलवा के जा ही रही था, घोड़ा नक्का जितने में हमें मिल जाता आराम। घोड़ा नक्का आने के बाद मैं ले लेता हूँ ये वाला मोबाइल गिम्बल, साथ में ले लेता हूँ इसका माइक। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।